अस्सलाम वालेकुम गाइस। फाइनली मैंने चिकन कौरमा बना ही लिया। कब से ये मुझे देख रहा था, मेरी राह देख रहा था कि यार मुझे बना लो, मुझे बना लो। तो मैंने कहा चलो यार आज तुम्हारी बारी है, आज तुम्हें बना लेते हैं। तो शादी के बाद कुकिंग मैंने शादी के बाद ही करना स्टार्ट किया है, क्योंकि मैं तो पहले जॉब में इतनी बिज़ी थी यार, टाइम नहीं मिलता था। फिर फ़्लाइट्स करना, दिन रात जाओ, फ़्लाइट करो, वापस आओ, सो, फिर फ़्लाइट करो। तो मुझे पता ही नहीं था कि मैं इतनी अच्छी हूँ और इतनी सुघड़ हूँ और मतलब काम शाम में घर के इतनी अच्छी हूँ। अब सब कहते हैं यार तुम सुघड़ हो, तो बस और भी दिल करता है कि